देखिए दोस्तों, आप सवाल करते हैं, आपके सवाल बहुत बढ़िया होते हैं, लेकिन जैसे ही 2-4 जगह से 10 जगह से अलग अलग जगह से एक ही सवाल आते हैं तो उसका फिर हम वीडियो बना देते हैं। आजकल जो सवाल आ रहे हैं अलग अलग एरिए से अलग अलग आ रहे हैं। फलों के बारे में पूछ रहे हैं, सब्जियों के बारे में पूछ रहे हैं, वो क्या काम आती है, क्या काम आती है। उसी में से आज पूछा है हमें अनार के बारे में। देखिए, ज्वर हो जाने पर या ग्रहणी होने पर अनार का रस निकालकर रोगी को पिलाने से ज्वर कम हो जाता है। हम यह ग्रहणी में भी बहुत लाभदायक होता है। देखिए, हकलाने या तुतलाने या किसी कारण से बोलने में हुई परेशानी हो तो दूर करने के लिए रोज़ 1 गिलास जो है, आप अगर अनार एक गिलास जूस पिए, या फिर अगर गुंजाइश नहीं है 1 अनार रोज़ खाना शुरू कर दें तो बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। हकलाना तुतलाना ठीक हो जाएगा, लेकिन लंबे समय के लिए खाना पड़ेगा। ये नहीं है कि महीने 15 दिन में ठीक हो जाएगा, लगातार रोज़ाना लेना पड़ेगा। देखिए, नाक से अगर खून आने पर जो है क्या करते हैं, दूध में अनार के दानों को पीस कर देने से नासिका से आने वाला रक्त जो है वो बंद हो जाता है। देखिए, बहुत बढ़िया चीज़ है, प्रयोग करके देखिए। अगर आपको खांसी की शिकायत है, खांसी आने पर अनार के दानों को शहद और शक्कर के साथ देने से खांसी में बहुत आराम आता है। देखिए, अगर कृमि है, पेट में किसी प्रकार के कृमि है, तो अनार मूल तथा छाल लेकर जल में पकाएं। जब इसका घोल गाढ़ा हो जाए फिर इसे घंटा आधे घंटे के अंतर पर देते रहने से कृमि का नाश हो जाता है। देखिए, अनार का रस घी तथा चीनी की चाशनी के साथ चाशनी बनाकर पीने से वमन रोग में बहुत फायदा होता है। नेत्र संबंधी अगर समस्या है तो अनार के रस को आँखों में डालना लाभकारी होता है। देखिए, हम बताते हैं, फिर भी अपने वैद्य की सलाह ज़रूर कर रहे हैं। देखो, ऐसे नहीं इस प्रकार किसी कहने पर कुछ करना चाहिए। फिर भी हम यही कहते हैं, अपने किसी बुजुर्ग या किसी वैद्य की सलाह ज़रूर कर रहे हैं। अनार के रस में अगर 2 ग्राम सोना मक्खी का चूर्ण मिलाकर पीते हैं तो छाती के दर्द में आराम मिलता है। आंतड़ियों में रोग होने पर, दस्त न लगने पर अनार की छाल और फूलों में लौंग, धनिया और काली मिर्च और सुगंधित पदार्थ आदि मिलाकर लेने से फ़ायदा होता है। अगर पेट दर्द है, अनार के दानों का सेवन आराम पहुंचाता है। पाचन शक्ति और पुराने मरोड़ में आराम के लिए अनार की छाल को लौंग के साथ उबाल कर लेने से पाचन शक्ति बढ़ जाती है और मरोड़ खत्म हो जाते हैं। देखिए, अनार का रस घी तथा चीनी की चाशनी के साथ जो अगर आप लेते हैं तो इससे वमन मतलब उल्टी में लाभ होता है। देखो, मुंह आ जाता है या दाने निकल जाते हैं मुंह के अंदर, मुंह कटफट जाने की स्थिति में अनार की छाल, बबूल की छाल तथा सफ़ेद कत्था मिलाकर उसे गर्म कर लें। फिर इससे कुल्ला करने से बहुत आराम मिलता है। 2-4 दिन करेंगे तो हमेशा के लिए आराम मिल जाएगा, जल्दी फिर आपको ऐसा नहीं होगा। देखिए, चंद फायदे मैंने आपको बताए हैं। इसको आप किस प्रकार से, आपको क्या नुक्सा है, इसको पूरा वीडियो देखने पर आपको पता चल जाएगा। साथ में अगर आप कुछ पूछना चाहें तो सुबह 10 से शाम 6 बजे तक फ़ोन करके मुझसे पूछ सकते हैं। मैं सेवा के लिए हाजिर हूँ। देखिए,
ये कोई ऐसी वैसी चीज़ नहीं है जो मैं बता रहा हूँ, सबके काम की चीज़ होती है। अपने दोस्तों को, अपने गांव वासियों को, अपने शहर वासियों को शेयर कीजिए जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके, ताकि सबको जानकारी मिल सके, सब इसका फ़ायदा उठा सकें। नए हैं तो चैनल को जहाँ सब्सक्राइब है सब्सक्राइब कीजिए, जिस चैनल में लाइक की ज़रूरत है लाइक कीजिए, जैसा जहाँ ज़रूरत है वैसा प्रयोग कीजिए। आपके प्यार का अभिलाषी हूँ मैं। बहुत से चैनलों में मुझे आपने प्यार दिया है और चैनल को करोड़ों पर पहुँचाया है। मुझे आशा है मेरे इस चैनल में भी आप मुझे वैसा ही प्यार दें, ताकि सबका भला हो सके। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए। कल सुबह फिर मिलेंगे।